आप सभी के सामने नए वीडियो के साथ। लास्ट वीडियो मेरी अपने चैनल पे लगभग शायद 3 या 4 महीने पहले मैंने अपलोड की थी। कोविड सेकेंड वेव जब शुरू हुई थी, वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा हो गया था, इसलिए फ्रिक्वेंटली मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। अब मेरी कोशिश रहेगी कि रेगुलर मैं आप सबसे जुड़ा रहूं और आपके सामने वीडियो नए आते रहें। तो दोस्तों, नए वीडियो में एक ऐसा पॉइंट जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में है, कोविड सेकेंड वेव में कौन सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा, इस बात की चर्चा जब भी होती है तो बच्चों का नाम काफ़ी आगे आता है। किसी भी साइंटिफिक प्रूफ पे इस बात पे बहस नहीं की गई है। सिर्फ एक पॉइंट है जो कि वैक्सीन की कमी, बच्चों को वैक्सीन अभी तक नहीं दी गई है और अभी तक लॉन्च भी नहीं हुई है। शायद इस पॉइंट को लेकर ही ऐसा बोला जा रहा है कि बच्चों में चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं। और अगर दूसरा पॉइंट भी देखा जाए, बारिश का मौसम या वेदर चेंज होने पे या ठंडा गर्म कुछ भी होने पे बच्चों को सर्दी लगने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है। उसी पॉइंट को लेते हुए बहुत ही छोटे फॉर्मूले के साथ यहाँ पर कुछ बायोकेमिक मेडिसिन मेरे पास है, उन्हीं की आज चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं डॉक्टर दिव्य चौहान आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, जिससे कि जब भी नया वीडियो है आपको नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाए। तो दोस्तों, बेसिकली आपने देखा होगा कि बच्चों में कई बार कुछ बीमारियां ऐसी हैं, स्पेशली 2 से 3 स्टेप्स की मैं बात करूंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्रिक्वेंटली देखी जाती है। सबसे ज़्यादा मौसम जब भी चेंज होता है, ठंडी या गर्मी, गर्मी से ठंड या बारिश का मौसम, या बच्चे ठंडा पानी पी ले तो वहाँ पर उन्हें कोल्ड कोराइजा, सर्दी खांसी बहुत ही जल्दी हो जाती। तो ऐसी सिचुएशन में हम क्या एक बेसिक फार्मूला है जो यूज कर सकते हैं, जो हमें हमारे घर में फर्स्ट एड के रूप में जरूर रखना चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर जैसा कि मैंने दिखाया 3 बायोकेमिक हैं। ये एसबीएल कंपनी के थे और ये यहाँ पर जो है मेरे पास ये रेक्वेक कंपनी के। इनमें से एक मेरे पास अब स्टॉक में नहीं है, बाकी के एसबीएल में मेरे पास तीनों। इन तीनों की ही चर्चा करेंगे, इनके अंदर क्या कॉम्बिनेशन है उसकी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने कहा, सर्दी खांसी अगर किसी बच्चे को हो रही है, चाहे वो 1 साल का बच्चा हो या 5, 6, 7 साल, 8 साल का बच्चा हो, तो इसकी रेकरेंसी अर्थात बार बार होने की जो दर है उसको रोकने के लिए, और अगर बच्चे को हो गया है तो उस फ्रिक्वेंसी को कम करने के लिए, प्रॉब्लम को कम करने के लिए हम क्या प्रेफर करेंगे बायोकेमिक में। तो ये सबसे फेवरेट मेडिसिन 6 नंबर है दोस्तों, कोल्ड कफ, जैसा कि आप देख सकते हैं। यही आपको सेम रेक्वेग में भी मिल जाएगी, जो कि मेरे पास स्टॉक में नहीं है। खैर, तो 6 नंबर आपको देना है। अगर 1 साल से छोटा बच्चा है तो 1 गोली सुबह दोपहर शाम गुनगुने पानी में घोल के दे दीजिए। थोड़ा बड़ा बच्चा है तो 2 गोली सुबह दोपहर शाम। बड़े लोग भी चाहे तो इसका सेवन कर सकते हैं, 4 गोली सुबह दोपहर शाम। किस कंडीशन में देना है? आपको थोड़ी सी सर्दी लग गई है, खांसी भी आ रही है, ये काफी ज्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा। नेक्स्ट, कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनको दोस्तों बार बार टॉन्सिल, सर्दी खांसी कुछ नहीं होगा, अचानक से उनकी गिल्टियां जो होती हैं, गले की जो टॉन्सिल होती है वो बढ़ जाती हैं पानी पीने में, और बच्चे को थोड़ा सा फेवरिश भी हो जाता है, बुखार बुखार सा हो जाता है और बच्चा बहुत डल सा हो जाता है, सोया रहता है, बिकॉज जो फीवर हो जाता है टॉन्सिल बढ़ने की वजह से। तो ऐसे कंडीशन है बायोकेमिक नंबर 10, जो कि मेरे पास एसबीएल की भी है और रेक्वेक की भी है, आप देख सकते हैं। सेम डोज इसकी भी सेम ही है दोस्तों। 1 साल से छोटे बच्चे को 1 गोली, 7 या 8 साल तक के बच्चे से जो छोटे हैं 2 गोली सुबह दोपहर शाम, और बड़े लोग अगर लेना चाहते हैं तो 4 गोली सुबह दोपहर शाम। ये 2 कंडीशन दोस्तों। सर्दी खांसी के लिए आपको 6 नंबर, टॉन्सिलाइटिस की समस्या के लिए 10 नंबर, और लास्ट में कुछ ऐसे बच्चे जिनको फ्रिक्वेंटली आप देखेंगे नाक बहती रहती है, हमेशा सर्दी सी बनी रहती है, ऐसे कंडीशन में 5 नंबर कोराइजा की दोस्तों ये मेडिसिन आती है। एसबीएल की भी है और ये रेक्वेक की भी, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, 5 नंबर सिर्फ और सिर्फ कोराइजा के लिए। अगर आपके फ्लुएंट नोज बहरी, बच्चे को और कोई सिम्टम नहीं है, कोई भी वेदर हो, ठंडी हो, गर्मी हो, बरसात, उससे मतलब नहीं, बच्चे की नाक बहुत बहती है, तो कोराइजा के लिए 5 नंबर दवा है, जो कि मोस्ट फ्रिक्वेंटली यूज होने वाली जो दवा मैं आपको बता दूं दोस्तों, 6 नंबर, और उसके बाद 10 नंबर, और लास्ट में 5 नंबर जो दवा है वो यूज होती है। 6 नंबर, जैसा कि मैंने कहा, सर्दी जुकाम बच्चे को लगी, खांसी आना चालू हो गई, 6 नंबर आप देना शुरू कर दे। अगर वेदर में चेंज फील हो रहा है, आपको लग रहा है कि बच्चा छींकना शुरू कर रहा है, होने वाली है समस्या, आप पहले से ही ऐसे एज ए प्रिकॉशनरी भी इसे दे सकते हैं। टॉन्सिलाइटिस की भी समस्या में इसे दोस्तों, टॉन्सिल अगर हो गई तो भी ले सकते हैं, और प्रिवेंशन के तौर पे भी इसको ले सकते हैं कि बच्चे को टॉन्सिल ना हो वेदर चेंज होने पे। और जिनकी नाक हमेशा बहती रहती है उनके लिए 6 नंबर दवा काफ़ी ज़्यादा, 5 नंबर दवा काफ़ी ज़्यादा बेहतर काम करती है। तो चलिए चर्चा कर लेते हैं कि इनमें एग्जैक्टली इनकी कॉम्पोजिशन क्या है, क्या ऐसी मेडिसिन हैं जो इनको खास बनाती हैं।
तो दोस्तों इनका आप जब भी एक बार अगर आप कंपैरिजन करेंगे कि इनके अंदर क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट है, तो आप देखेंगे नियरली कुछ ही चेंज हुआ है, बाकी सारी दवाइयां तीनों मेडिसिन में लगभग सेम है, एक या दो दवाइयों का चेंज है। चूंकि ये फ्रिक्वेंटली हम लोग मेडिसिन देते हैं तो हमें याद हो गया है कि किसमें क्या कंपाउंड पाया जाता है। तो मैं बेसिक आपको बता देता हूँ कि क्या इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं जिसकी वजह से काफी ज्यादा इफेक्टिव हो गई। तो दोस्तों सबसे पहली मेडिसिन है फेरम फॉस। फेरम फॉस एक ऐसी मेडिसिन है जिसे हम लोग एंटी फेब्राइल कंडीशन अर्थात बुखार को कम करने के लिए हमेशा देते। तो दोस्तों चाहे सर्दी हो, टॉन्सिल हो या बच्चे की नाक बह रही हो, अधिकतर आप देखेंगे बच्चे को बुखार वाली सेंसेशन भी रहती है। तो फेरम फॉस बच्चे की जो बुखार का पॉइंट है उसे कवर करता है। नेक्स्ट है कैलीम्यूरियाटिकम या कैलीम्यूर भी जिसे हम लोग शॉर्ट में कहते हैं। दोस्तों कैलीम्यूर का बहुत ही स्पेसिफिक एक्शन है साइनस पे। हमारे जो साइनस है अंदर, जो मैक्सिलरी साइनस या ऑक्सिलरी साइनस, कई सारे साइनस यहाँ पर है जहाँ हवा हमारी फिल्टर होती है। एयर जब हम लोग सांस अंदर ले रहे होते हैं तो फिल्टर होती है, फिर अंदर जाती है। तो जब ये म्यूकस सिक्रीशन काफी ज्यादा होता है तो इस साइनस की वजह से ही होता है, जिसे हम लोग एक स्पेसिफिक केस बोलते हैं एलर्जिक साइनोसाइटिस या राइनाइटिस का भी एक केस बनता है, जहां पर पेशेंट को बहुत ही ज्यादा म्यूकस नाक और मुंह के अंदर भी गिरने लगता है। तो कैलीम्यूर बहुत ही अच्छा हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन, स्पेशली साइनस की म्यूकस मेम्ब्रेन पर काम करती है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों नेट्रम सल्फ मिलाया गया। येलो डिस्चार्ज, अगर किसी की नाक पीले रंग की बह रही है तो नेट्रम सल्फ का इंडिकेशन बहुत ही अच्छा माना जाता है। कैलकेरिया फॉस दोस्तों टॉन्सिलाइटिस के केस में कैलकेरिया ग्रुप की जितनी मेडिसिन है वो हमारी टॉन्सिल वाले हार्डनेस वाले एंगल पे बहुत ही अच्छा काम करती हैं। नेक्स्ट इसके अंदर दोस्तों कैली सल्फ भी मिलाया गया। ये कैली सल्फ, कैलीम्यूर और जितनी भी ये इस तरह की दवाएं हैं जो कैली ग्रुप से बिलोंग करती हैं, ये हमारे साइनस पे काफी ज्यादा अच्छा, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है साइनस की, वहां पर काफी ज्यादा अच्छा काम करती है। तो ये कुछ बेसिक कंपाउंड है, फेरम फॉस, कैलकेरिया फॉस, कैलीम्यूर, कैलीफॉस और कैलकेरिया सल्फ जो मैंने आपको बताया, सॉरी नेट्रम सल्फ, जो कि येलो डिस्चार्ज पे काफी ज्यादा अच्छा काम करती है। इन्हीं 4-5 कंपाउंड को लेकर 5 नंबर, 6 नंबर और 10 नंबर बनाया गया है और काफी ज्यादा इफेक्टिव रिजल्ट है। आप एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। अगर वीडियो से संबंधित कुछ भी क्वेश्चन आपको करना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।